दोस्तों आज मैं आपको एक रियलमी यूआई का एक मस्त सा फीचर बताने वाला हूँ। तो सिंपली आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर लेना है और साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाने के बाद आपको नीचे ऑप्शन दिएगा एक नोटिफिकेशन साउंड बोल के, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और ऐसे कोई भी एक ट्यून को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं क्लासिकल गिटार को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये आप जो टोन सुन रहे हैं, ये जो टोन है हर एक नोटिफिकेशन पे एक अलग अलग टोन बजेगा। तो कैसा लगा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना हमारे चैनल को। नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना।